दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं फ्रिज के अंदर एक अजीब सी आवाज आता है धड़धड़ाने की। तो क्या इससे हमको कोई डर है, खतरा तो नहीं है? आप यही सोचते होंगे, तो हम आपको इस वीडियो में इस फ्रिज को एग्जाम्पल लेकर दिखाएंगे। ये जो फ्रिज है बंद होता है, उसके बाद जब चालू होता है तो एक धड़ धड़ करके आवाज आती है। ऐसा क्यों होता है, इसके लिए हम चलेंगे फ्रिज के पीछे के साइड और यहाँ पर देखते हैं ये जो होता है कंप्रेसर। जो फ्रिज बंद होता है उसका चालू होता है तब ये धड़ धड़ करने की आवाज आता है, वो इस कंप्रेसर के अंदर से आता है। आप चाहो तो नीचे इसके रबड़ वगैरह भी चेक कर सकते हो, पर वो इस कंप्रेसर के अंदर से ही आता है। जब भी हम बिजली की बोर्ड से फ्रिज वाले प्लग को ऑफ करेंगे, उसके बाद फिर से चालू करते हैं, तो ये जो कंप्रेसर स्टार्ट होते समय धड़धड़ाहट की आवाज आती है, वो इसी के अंदर से आता है। और ऐसे आवाज ठीक नहीं हो पाता है। अगर ठीक करना है तो ऐसे में हमको पूरे के पूरे कंप्रेसर को चेंज करना पड़ता है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ठीक होता है कि नहीं, तो मैंने इस वीडियो में बता दिया। इसीलिए जब तक आप फ्रिज यूज कर सकते हो कर लो। अगर आवाज ठीक कराना है तो कंप्रेसर चेंज करने की जरूरत पड़ेगी। इस वीडियो से जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक शेयर करो। फिर से मिलेंगे कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।